नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल में आपका स्वागत है। कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबा दें ताकि हमारा वीडियो सबसे पहले आपको मिलता रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। ये आप मेरे हाथों में देख रहे हैं जो सूखी खांसी के लिए बहुत ही अच्छा सिरप है, और इस सिरप की पूरी जानकारी हम इस वीडियो में आगे आपको बताने की कोशिश करेंगे। इसके मुख्य जो इस्तेमाल है इसके बारे में बताएंगे, इसके फ़ायदे के बारे में बताएंगे, और इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट है उसके भी बारे में आपको जानकारी देने की कोशिश करेंगे। तो चलिए पहले सिरप के बारे में देख लेते हैं, उसके बाद आगे हम आपको जानकारी देने की कोशिश करेंगे। ये आप देख रहे हैं मेरे हाथों में आस्था कैंड डीएक्स सिरप। इसको मैं नज़दीक से दिखाने की कोशिश करूँगा। जो आस्था कैंड डीएक्स नाम से आपको मार्केट में मिल जाएगा। ये जो है शुगर फ्री में आता है। ये ड्राई कफ के लिए यानी सूखी खांसी के लिए बहुत ही अच्छा सिरप है जो 100 ml के पैक में आता है। ये मैनकाइंड कंपनी के द्वारा बनाया गया है। अगर कोई शुगर का पेशेंट हो या शुगर का ना पेशेंट हो, वो दोनों तरह के पेशेंट इसको ले सकते हैं। ये सूखी खांसी के लिए बहुत ही अच्छा सिरप है। एक बार इसका यूज जरूर करके देख सकते हैं। इससे आपको बहुत ज़्यादा से ज़्यादा 100% इससे आपको फ़ायदा मिलेगा। इसके एमआरपी की बात करें तो इसका एमआरपी 95 रुपये 70 पैसा आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पे आसानी से मिल जाएगा। और बड़े बड़े डॉक्टर के भी पास जाएंगे अगर सूखी खांसी की समस्या को लेकर के, तो वहाँ पे यही डॉक्टर आपको प्रोवाइड करेंगे। कुछ एंटीबायोटिक वगैरह दे देंगे जिससे आपकी समस्या दूर हो जाएगी। और इसके मटेरियल यानी कंपोजिशन के बारे में आपको जानकारी देने की कोशिश करेंगे कि इसमें मटेरियल और कंपोजिशन क्या क्या मिला हुआ है। इसमें जो मिला हुआ है डेक्सामेथासोन जो मिला हुआ है 15 mg में मिला हुआ है, जो सूखी खांसी में बहुत ही अच्छा इसका रिस्पॉन्स है। उसके बाद जो दूसरा कंपोजिशन की बात करें तो दूसरा कंपोजिशन है क्लोराफेनामाइन मिला हुआ है जो 2 mg में मिला हुआ है। और इसके बाद जो तीसरा कंपोजिशन की बात करें तो देख रहे हैं, मैं नज़दीक से दिखाने की आपको कोशिश करूँगा। और ये इसमें भी लिखा हुआ है, इसके फ्रंट साइड में भी लिखा हुआ है। जो इसका तीसरा कंपोजिशन है फेनालाइफेरिन हाइड्रोक्लोराइड जो है, इसमें आपका ये मिला हुआ है कितने परसेंट, तो 5% मिला हुआ है 5 mg। ये भी सूखी खांसी के लिए बहुत ही अच्छा सिरप है। एक बार इसका यूज जरूर आप करके देख सकते हैं। अगर सूखी खांसी से परेशान है, ज़्यादा से ज़्यादा परेशान है, खांसी ठीक नहीं हो रहा हो, तो इस समस्या में इस सिरप को लेकर के एक बार जरूर यूज करें। 100 ml के पैक में आता है। अगर छोटे बच्चों भी ऐसी समस्या से परेशान है तो 60 ml के पैक में आता है। इसको आप अपने किसी नज़दीकी डॉक्टर के सलाह के अनुसार अपने छोटे बच्चों को दे सकते हैं। और इसके इस्तेमाल को तो बारे में तो आपने जान लिया कि इसे कैसे इस्तेमाल करना है, और इसके फ़ायदे के बारे में आपको बारे में बताने की कोशिश करूँगा। तो चलिए शुरू करते हैं। इसके जो मुख्य फ़ायदे हैं, सूखी खांसी जिसे नॉन प्रोडक्टिव कफ भी कहा जाता है, ऐसी खांसी है जिसके कोई कफ या बलगम नहीं बनता। इससे ज़्यादा से ज़्यादा लोग परेशान रहते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा परेशानी होती है। आमतौर पर गले में कसावट यानी गले में खराश जैसी समस्या हो जाती है। इससे जुकाम, फ्लू, एलर्जी, गले में जलन के कारण भी हो सकता है। ये एक जो सिरप है, ये अस्ताकैंड डीएक्स सिरप जो है शुगर फ्री में आती है, जो सूखी खांसी के लिए बहुत ही अच्छा सिरप है, जो सूखी खांसी को जल्दी से जल्दी 2 से 4 खुराक में जल्दी से जल्दी दबा देता है। यह एलर्जी के कारण जैसे आँखों में पानी आना, छींकना, गले में जलन से राहत देता है, और आपको ऐसी दैनिक और कोई गतिविधि हो जिसे आसानी से पूरा करने में मदद करता है। इसके बाद यह दवा 100% जो है ये सुरक्षित है। कोई साइड ज़्यादा से ज़्यादा इससे साइड इफ़ेक्ट नहीं है, थोड़ा-मोड़ा साइड इफ़ेक्ट है। ये जो सिरप है शुगर फ्री में आती है। कुछ मिनटों के अंदर ही अगर आप खाते हैं तो काम करना शुरू कर देती है। इस सिरप को इसको लेकर के आप बहुत ही आसानी से खा सकते हैं। इसको सिरप के खाने की जो विधि है 3 टाइम सुबह, शाम और दोपहर 10-10 ml करके वयस्क आदमी इसको बहुत ही आसानी से ले सकते हैं। अगर छोटे बच्चे को देना हो तो कृपया से किसी नज़दीकी डॉक्टर से सलाह ले लें, उसके बाद अपने छोटे बच्चों को बहुत ही आसानी से दे सकते हैं। और इसके कुछ नॉर्मली साइड इफ़ेक्ट है जो मैं आपको बताने की कोशिश करूँगा। तो इसके नॉर्मली जो साइड इफ़ेक्ट है, मिचली आना है, उल्टी जैसे मन होना, हुल जैसी समस्या होना, इस सिरप को खाने से आ सकती है, जो आम है। 1-2 दिन पे ऑटोमेटिक ऐसी समस्या है तो ठीक हो जाती है। इसके बाद है कि अगर भूख की कमी, भूख नहीं लगेगा। अगर कोई साइड इफ़ेक्ट ये सिरप कर दिया तो भूख नहीं लगेगा। ये भी एक नॉर्मली है जो 1 से 2 दिन में आसानी से ख़त्म हो जाएगी अपने आप। इसके बाद सिर में दर्द होना, थोड़ा-मोड़ा सिर दर्द होगा लेकिन 1-2 घंटे के बाद ये आसानी से अपने आप ऐसी समस्या है तो ठीक हो जाएगा। तो ऐसी समस्या के लिए अगर आप बहुत ज़्यादा से ज़्यादा परेशान हैं और ये खाँसी अभी देख रहे हैं अभी के जो मौसम है, मौसम को बदलने को लेकर के है। फ्लू के मौसम को लेकर के है, जो मौसम बदलेगा है, अगर ठंडा से गर्मी का मौसम आ रहा है, इससे बहुत से ज़्यादा लोग परेशान रहे। तो इस समस्या में इस सिरप एक बार लेकर के ज़रूर कर सकते हैं, इससे आपको 100% फ़ायदा मिलेगा। अगर आपको ये सिरप खाने से अगर फ़ायदा नहीं मिला हो मिलेगा तो इसके बारे में ये जो एंटीबायोटिक में ये देख रहे हैं, ये एंटीबायोटिक इसको लेकर के आप खा सकते हैं। ये जो एंटीबायोटिक है 2 टाइम खा सकते हैं लेकर के सुबह और शाम।
और इसके बाद ये जो सिरप है ले सकते हैं, इसको 3 टाइम ले सकते हैं। और गले में खराश वराश की समस्या होती है, ये जो दिख रहे हैं ये जो नेक्स्ट ये मोन्टीना एल टैबलेट को 1 टाइम ले सकते हैं, बहुत ही आसानी से ले करके आप खा सकते हैं। धन्यवाद।